अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, क्या हाल है। उम्मीद करें ना सारे दोस्त ठीक हो सो खैर खरियात नाल हो। दोस्तों अज साडे इलाके दे विच अंधारी आई है ते दोस्तों बारिश भी थी है ते दोस्तों दुआ करो कि अल्लाह सही माफ़ करे, क्योंकि जैले बारिश आंदी है ते चोपे वैनन पूरी फसल नहीं थी। ते दोस्तों तो बारिश थोड़ी जा निकले ना पिया। शुक्रिया।